हेलो फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एक और नया आयुर्वेदिक नुस्खा, जो कि है सूखी खांसी के लिए। यदि आपको सूखी खांसी हो जाती है तो आप इसे किस तरह से ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको 3 उपचार बताने वाली हूँ, जो कि है काली मिर्च के। यदि आप इन तीनों में से किसी एक उपचार को भी अपनाते हैं तो इससे आपको सूखी खांसी में राहत मिलती है। तो जो सबसे पहला प्रयोग है वह यह है कि खांसी में काली मिर्च और मिश्री मुंह में रखें, तो इससे आपको सूखी खांसी नहीं आती है और इससे आपका गला भी साफ होता है। दूसरा प्रयोग जो है वह यह है कि काली मिर्च और मिश्री इन दोनों को बराबर भागों में पीस लें और इनमें इतना घी मिलाएं कि इनकी गोलियां बन जाएं। इस गोली को मुंह में रखकर चूसें, तो इस प्रकार सूखी खांसी में आपको बहुत अच्छा आराम मिलता है और राहत भी मिलती है। इसके अलावा जो तीसरा प्रयोग है वह यह है कि 10-10 काली मिर्च पीसकर शहद में मिलाकर सुबह शाम चाटें। रात को काली मिर्च और गर्म दूध करके पिएं, तो इससे आपको सूखी खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलता है। तो दोस्तों, ये थे 3 उपाय जो कि काली मिर्च के थे और बहुत ही आसान है। आप इन्हें अपना कर देख सकते हैं। यदि आपको भी सूखी खांसी आती है तो आप इन उपचारों को अपनाइए, इनसे आपको लाभ होगा। उम्मीद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके।